Very good morning, all of you. So, guys, today we are going to discuss about the acid rain. This is the last topic of your chapter number 3. So, let's start, guys. In atmosphere, due to difference cause sulfur and nitrogen dioxide oxides are formed. In addition, when it rain, this oxide mixes with the rainwater and makes it's more acidic. This is called acid rain. नाइट्रिक एसिड एंड सल्फ्यूरिक एसिड आर मेनली प्रेजेंट इन इट. सो गाइस बेसिकली हो क्या रहा है, देखो जो आपका एटमॉस्फेयर है वहाँ पे बहुत सारे रीजन्स की वजह से सल्फर और नाइट्रोजन के ऑक्साइड जो होते हैं वो फॉर्म होते हैं. अब ये रीज़न क्या है, ये रीज़न है फैक्ट्री, ठीक है, मीन्स इंडस्ट्रियलाइजेशन. सो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हाई अमाउंट में स्मोक निकलता है उनमें जनरली क्या होता है, बहुत सारा क्या रहता है गाइस, गैसेस के फॉर्म में सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स रिलीज होते हैं एंड सम अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. ओके, तो ये जो गैसेस हैं वो क्या होता है, ऊपर जाके एक क्लाउड फॉर्म करता है जो उस इंडस्ट्रियल एरिया में क्या करता है, क्लाउड फेस करता है, लाइक दैट. देन ये जो गैसेस के जो क्लाउड्स होते हैं जब रेन होता है ना, देखो व्हेन इट रेन दिस ऑक्साइड्स मिक्स विथ द रेन वाटर एंड मेक्स इट मोर एसिडिक. अब देखो ये जो रेन वाटर होता है, जब बारिश हो रही है तो ये क्लाउड्स के साथ मिक्स होती है. ओके, मिक्स होने के बाद उनमें देखो क्या होता है, जैसे वाटर है यानी रेन वाटर है तो वो सल्फर डाइऑक्साइड के साथ मिक्स होकर गाइस बनाती है सल्फर, ठीक है, आपका सल्फरस एसिड. एंड जो आपका सल्फर डाइऑक्साइड का अमाउंट और बढ़ जाता है तो वो ऑक्सीजन और वाटर के साथ, देखो और वाटर तो है ही, ऑक्सीजन भी एटमॉस्फेयर में बहुत सारा अमाउंट में है, तो ये इनके साथ रिएक्ट करके क्या बनाता है, ये इनके साथ रिएक्ट करके बनाता है सल्फ्यूरिक एसिड. इट इज़ द किंग ऑफ एसिड मतलब बहुत ज़्यादा खतरनाक एसिड होता है. ओके, नेक्स्ट है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एंड वाटर. मीन्स अगर वाटर का फॉर्म नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करता है तब ये नाइट्रिक एसिड और नाइट्रस एसिड बनाता है. मीन्स ओवरऑल हमारे पास क्या बन रहा है गाइस, एसिड्स बन रहे हैं. एसिड यानी कि हार्मफुल्स. ओके, ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है डेली लाइफ की. अब देखो ये जो है, अब ये जो रेन वाटर है ना वो नॉर्मल रेन वाटर नहीं है, ये क्या हो गया, एसिडिक हो चुका है. दिस इज कॉल्ड एसिड रेन. ओके, नाइट्रिक एसिड एंड सल्फ्यूरिक एसिड आर मेनली प्रेजेंट इन इट. ओके, नेक्स्ट देखो गाइस, इफेक्ट्स ऑफ एसिड रेन. इफेक्ट्स ऑफ एसिड रेन क्या है, देखो ड्यू टू एसिड रेन प्लांट्स लीव्स टर्न येलो एंड फॉल इट. देखो जब प्लांट्स में जो बेसिकली क्या होते हैं, प्लांट्स होते हैं, जब प्लांट्स की लीव्स पे क्या हो, ये जब एसिड रेन गिरता है गाइस, ठीक है, एसिड रेन अगर आता है कांटेक्ट में आता है इसके, तो ये जो कलर्स होती है, इसका जो पहले कलर होता है वो ग्रीन होता है. पहले जो कलर है वो क्या होता है, ग्रीन होता है. ग्रीन लिप्स किस में कन्वर्ट हो जाता है, येलो में, क्योंकि इनमें क्लोरोफिल क्या हो जाती है उस टाइम, डिस्ट्रॉय हो जाती है. देन जब येलो हो जाती है गाइस तो आप सबको पता होगा कि वो जो होता है एग्जिस्ट होने वाला होता है, और ऐसे जो येलो लिप्स होती है वो जल्दी से झड़ जाते हैं. ओके, मीन्स जो अगर ये किसी फॉरेस्ट में गिर जाए तो फॉरेस्ट का पूरा क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा, पूरा फॉरेस्ट डिस्ट्रॉयड हो जाएगा ड्यू टू द एसिड रेन. एसिड रेन हार्म्स सॉइल, वाटर रिसोर्स, फॉरेस्ट एंड ह्यूमन हेल्थ. देखो एसिड रेन अगर गलती से क्या हो जाए, जो है हार्म्स सॉइल्स पे गिर जाए तो जो सॉइल्स होती है उसकी फर्टिलिटी पावर क्या हो जाती है, डैमेज हो जाती है. वाटर रिसोर्सेज पे गिरती है तो वाटर रिसोर्सेज पे एक और पीएच वैल्यूज जो होती है वो गिर जाती है किसकी, वाटर्स की. दूसरी तरफ जो एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं दे आर द बेसिकली डिस्टर्ब, देयर लाइफ इज अ डिस्टर्ब, डेली एक्टिविटीज़ आर डिस्टर्ब. क्यों, क्योंकि पीएच का वैल्यू गिरने से वाटर एसिडिक हो जाएगा, और एसिडिक होने की वजह से उनमें जो फिशेस हैं, जो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्वाटिक ऑर्गेनिज्म हैं, उनकी लाइफ डिस्टर्ब हो जाती है. फॉरेस्ट पे गिरेगा तो डिफॉरेस्टेशन जैसी कंडीशन आ जाती है. एंड ह्यूमन हेल्थ स्किन पे गिरता है तो स्किन कैंसर जैसी प्रॉब्लम्स आती है. एसिड रेन pollutates water resources in such a way of many species of fishes and now becoming exist. ठीक है, फिशेस जो है उन पे गिर के उनकी स्पीसीज को ही डायरेक्ट क्या कर देती है, इस दुनिया से मिटा देती है. इट आल्सो हार्मफुल फॉर ह्यूमन हेल्थ. एसिड रेन corrode buildings, statue especially made of stones or marbles. For example, Taj Mahal at Agra is being क्रॉस्ड. क्रॉस्ड का मतलब होता है जंग लगना, ठीक है, क्रॉस्ड मतलब उसका जर्जर होना. ठीक है, देखो
एसिड रेन अगर किसी बिल्डिंग पे गिरती है या किसी स्टैच्यू पे गिरती है जो बेसिकली किसका बना हो, स्टोन का बना हो या फिर मार्बल का बना हो, तो उनमें क्या होता है गाइस, वो धीरे धीरे जर्जर होना स्टार्ट हो जाता है, मतलब उस वो क्रॉस्ड हो जाता है। ओके, क्राउडेड क्या है अब देखो समझना। जो मथुरा ऑयल रिफाइनरीज फैक्ट्रीज है उनसे हाई अमाउंट में ये स्मोक निकलता है, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, और ये पूरे मथुरा सिटीज़ को, आगरा सिटी के आसपास के एरियाज़ में क्लाउड बनाता है, डेट इज़ ड्यू टू सल्फर डाइऑक्साइड एंड नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। तो जब मथुरा सिटीज़ यानी आगरा में जब ये क्या हो, रेन होती है, ओके, तो ये एसिड रेन के फॉर्म में ताजमहल पे गिर जाती है, और ताजमहल का जो मैक्सिमम हिस्सा है, ठीक है, कुछ हिस्से हैं जैसे कि जो बेसिकली उसका गुब्बद वाला हिस्सा है वहाँ पे क्या हो रहा है, वो क्रॉस्ड होने स्टार्ट हो गया है, उसका कलर चेंज हो चुका है, वो येलो हो चुका है, धीरे धीरे क्या है वो डैमेज हो रहा है। ओके, तो ये ऑल इफेक्ट्स क्या है, किसके हैं गाइस, ये एसिड रेन्स के। ओके, आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा। नाउ वी आर मूविंग टू द नेक्स्ट एक्टिविटी, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ओके, ये क्वेश्चन आंसर है, बुक बेस्ड है, इसको आप लोग कर लेंगे, इसका नोट्स मैं आपको सेंड करूंगा। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर मीन्स गाइस जो एटमॉस्फेयर का प्रेशर होता है, यू हैव सीन द साइकिल ट्यूब व्हेन फिल्ड विथ एयर स्वेल अप, व्हाई डज हैपन, कम्स दिस और डू यू एन एक्टिविटी टू अंडरस्टैंड दिस। देखो, जब आप जो साइकिल होता है उसमें जब एयर फिल करते हो ना, तो उसका ट्यूब्स क्या हो जाता है, स्वेल हो जाता है, फूल जाता है। स्वेल अप क्यों होता है? कई बार क्या होता है, फट जाता है। इसका रीज़न क्या होता है? एटमॉस्फेरिक प्रेशर, बाहर का प्रेशर और इंटरनल प्रेशर क्या है, उसकी कैपेसिटी क्या है, ठीक है, ए टू जेड। कई बार क्या होता है, आप ऊंचाई पे चलते हो, जैसे बेसिकली माउंटेन या हिल पे चढ़ते हो ना, तो उसमें क्या होता है, कई लोगों के नाक से ब्लड आना स्टार्ट हो जाता है। इसका रीज़न क्या होता है? कोई एरोप्लेन में जो बेसिकली सफ़र करते हैं ना, उनमें भी ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। So first with the help of cycle pump fill air in the cycle tube and the balloons. Okay, you will find that both tubes and the balloons have swollen up. Why it is so? Okay, जो एयर भरने से जो बलून है और जो एयर ट्यूब्स है वो फूलता क्यों है? The small particles present in the air collide with the walls of the balloon and the tubes exert pressure on it. देखो, जो एयर के पार्टिकल्स होते हैं जब वो किसके अंदर जाती है, ट्यूब्स के अंदर जाती है या फिर बलून के अंदर जाती है गाइस, तो बलून में देखना जब एयर फिल होता है ना, तो ये जो पार्टिकल्स जो छोटे छोटे दूर दूर रहते हैं वो इनके वॉल पे टकराते हैं। वॉल पे टकराने से क्या होता है, इतना ज़्यादा स्पीड अप होता है कि ये टकराते रहते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा मूवमेंट होता है। तो ये क्या होता है, एक प्रेशर जनरेट करता है, उस प्रेशर की वजह से फूलना स्टार्ट हो जाता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट इज कोलाइड विथ वॉल्स, यानी उनमें क्या होता है, टकराव होता है, एंड द बलून्स एंड द ट्यूब्स एक्सर्ट प्रेशर ऑन इट, ड्यू टू द प्रेशर द ऑन द इनर वॉल दे स्वेल अप। ठीक है, जो इनर वॉल है प्रेशर की वजह से क्या होता है, स्वेल अप होना स्टार्ट हो जाता है। इन दिस वे मोर एयर इंटर एंड दे आल्सो अप्लाई प्रेशर। इससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा एयर उसके अंदर जा सकता है और प्रेशर क्या हो जाता है, अप्लाई हो जाता है। एंड इन द सेम वे द प्रेशर अप्लाइड बाई द एटमॉस्फेरिक अराउंड अस इज कॉल्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो जो प्रेशर हमारे चारों तरफ है, ठीक है, जो हमारे चारों तरफ अप्लाई होता है उसको क्या बोलते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर बोलते हैं। गाइस एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, ठीक है, इसकी वजह इसका बहुत इंपॉर्टेंस है। आज जैसे कुकर की सीटी देखो, कुकर का जो सीटी होता है ना, हमारे इंडिया जैसे कंट्रीज़ में क्या होती है, वो 100 डिग्री सेल्सियस पे उबल जाती है। 100 डिग्री सेल्सियस समझ रहे हो ना, मतलब यहाँ पे पूरी तरह से बॉयल होता है वाटर। बट आप जब कहाँ जाओगे, आप जैसे पोलर रीजन्स पे जाओगे, कनाडा जैसे एरियाज़ में जाओगे, तो वहाँ पे ये जो कुकर की सीटी है वो सिर्फ 18 डिग्री सेल्सियस पे क्या हो जाती है, सीटी आनी स्टार्ट हो जाती है। लेकिन वाटर इसके अंदर का बॉयल होता है क्या, नहीं। क्यों? क्योंकि वहाँ का जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो क्या होता है, काफ़ी कम होता है। ठीक है, तो प्रेशर के अकॉर्डिंग होता है ये। एंड व्हेन वी मूव हाई अबोव, ठीक है, जब हम किसी ऊपर किसी हिल पे या माउंटेन पे जाते हैं, द डेंसिटी ऑफ द एयर चेंज एंड ड्यू टू द इट एटमॉस्फेरिक प्रेशर आल्सो चेंज। ठीक है, तो जैसे ऊपर जाते जाओगे तो वाटर जो ऑक्सीजन लेवल है वो धीरे धीरे कम होते जाता है, गिरते जाता है। ओके, और अदर जो गैसेस हैं उसकी लेवल बढ़ती जाती है। एज वी गो अप इन द एयर द डेंसिटी डिक्रीज एंड सो डज द एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ओके, इसका भी रीज़न क्या है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही है। सो सम इफेक्ट्स ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर, क्या क्या इफेक्ट्स होते हैं? एटमॉस्फेरिक प्रेशर हैज़ मच इफेक्ट्स ऑन आवर बॉडी। हैव यू ever wondered when the atmospheric pressure is high why we
have not shrunk due to the atmospheric pressure. We and all living organisms are made up of cells which have such fluid in them which exert pressure from inside. देखो हम सब जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं वो सेल से बनते हैं और सेल्स के अंदर क्या होता है, एक प्रेशर जनरेट होता है जो बाहर के प्रेशर के कंपेयर में क्या होता है, मेंटेन करता है अपने आप को. एंड द प्रेशर एक्सट्रैक्ट बाय द सेल्स इक्वल टू द एटमॉस्फेरिक प्रेशर. ठीक है, जो प्रेशर एक्सट्रैक्ट करता है सेल ना वो बाहर के प्रेशर से बिल्कुल बराबर होता है, इसलिए आपकी बॉडी में कोई भी एक्टिविटी नहीं होता, दोनों क्या होते हैं, नॉर्मल होता है. नाउ यू मस्ट हैव अंडरस्टूड व्हाई वी हैव नॉट श्रंक. ठीक है, हम लोग क्यों श्रंक क्यों नहीं हो पाते. देखो what you happen if you pressure extract from inside of the cell were greater than the atmospheric pressure that's come from an activity to understand. देखो अगर बाहर का जो अंदर का प्रेशर है वो ज़्यादा हो जाए बाहर के प्रेशर से तो क्या होगा गाइस, इसको देख लेते हैं हम लोग. जैसे एक मटेरियल रिक्वायर्ड फॉर्म है, देखो ठीक है, एक गैस ट्यूब फॉर्म किया है, यहाँ पे देखो क्या है, एक एपरेटस सेट किया है, यहाँ पे एक दूसरा एपरेटस है, वही एपरेटस है, जस्ट कंटिन्यू किया. यहाँ पे ग्लास ट्यूब्स है, उस ग्लास ट्यूब से कंटेक्ट करके बॉटल के अंदर एक बलून फिट कर दिया गया है और उसमें सेकेंड जो है यहाँ पे एक एम्प्टी बलून एम्प्टी ट्यूब्स फॉर्म किया गया है. अब उस पर एयर ब्लो कर रहे हैं, तो हो क्या रहा है, एयर ब्लो करने से इन जो सरफेस है ट्यूब्स का जो सरफेस है ना उस पर क्या हो रहा है, उस पर पार्टिकल्स क्या कर रहे हैं, रिलीज हो रहे हैं और वो उसमें बार बार कोलॉइड होके इसका प्रेशर क्या कर रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं. ठीक है, तो इससे एयर प्रेस करने से क्या हो रहा है, ये प्रेशराइज हो रहा है और ये बलून क्या हो रहा है, उसमें एयर मतलब वो स्वेल अप हो रहा है. तो ये जो कंडीशन है ये प्रेशराइज कंडीशन है. ओके, प्रेशर उसमें क्या हो रहा है, जनरेट हो रहा है, ये शकिंग अप कर रहा है ना उसको. एक मिनट मैं आपको बता देता हूँ, ये ब्लो नहीं कर रहा है, यहाँ पे ये क्या कर रहा है, ये उसको एयर्स को अपनी तरफ खींच रहा है. अपनी तरफ जब एयर को खींच रहा है तो यहाँ का जितना भी प्रेशर होगा वो इस ट्यूब से क्या हो जाएगा, अंदर चला जाएगा, मतलब ह्यूमंस के अंदर गया. तो यहाँ का जो बेसिकली ये वाला जो प्रेशर है ये अपने आप को सर्टेन करता है और ये जो बलून है वो स्वेल अप होना स्टार्ट हो जाता है. अदरवाइज अगर हम लोग प्रेशर को ब्लो करना स्टार्ट कर दे तो फिर ये यहाँ पे एयर का प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, फिर ये जो है वो क्या हो जाएगा, श्रंक हो जाएगा. ओके, मतलब टोटल किसके डिपेंड कर रहा है, प्रेशर पे डिपेंड कर रहा है. ओके, ये एक्टिविटी आप ऑब्जर्व कर देना. देखो इसका कंक्लूजन देखो, व्हेन द एटमॉस्फेरिक प्रेशर ऑफ एन एरिया ऑफ द अर्थ फॉल डाउन सडनली. देखो अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है अर्थ का या किसी एरिया का क्या हो जाए, सडनली गिर जाता है, सो then there may be storm and wrong winds, sometimes low pressures can also rain also. Okay, cause rain also. देखो तो सडनली अगर वहाँ का प्रेशर गिरता है तो वहाँ पे स्टॉर्म या फिर वाइंड जैसी कंडीशंस आ जाती है. ठीक है, चक्रवात जो होता है, जो आपका तूफान है, वाइंड है, वो सब चलना स्टार्ट हो जाता है और यही एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से क्या होती है, रेन होता है. ठीक है, तो पानी जब बेसिकली जब बरसात होने वाली होती है तो देखना आपको बहुत सारी क्या होगा, जियोग्राफिकल कंडीशन चेंज मिलेंगी, क्लाइमेटिक चेंजेस होना स्टार्ट हो जाती है. ओके, मेजर ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर, मोस्ट इंपॉर्टेंट टू मेजरमेंट एटमॉस्फेरिक प्रेशर टॉरिसली इन 1643. तो टॉरिसली ने 1643 में इसको पहला मेजर किया, मेड ऑफ एन इंस्ट्रूमेंट विच इज कॉल्ड बैरोमीटर. मोस्ट इंपॉर्टेंट बैरोमीटर. ठीक है, डॉक्टर के यहाँ जाते हो, आपका बीपी वीपी चेक करते हैं भाई. ठीक है, तो वो इज अ फॉर्म ऑफ बैरोमीटर ही है वो. ओके, बैरोमीटर. दिस इज ऑफ टू टाइप्स, मर्क्यूरी बैरोमीटर एंड एनेरोइड बैरोमीटर. जनरली द मेजर ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज इक्वल टू, देखो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है भाई, इज इक्वल टू 1.013 इंटू 10 का पावर 5 पास्कल और न्यूटन. पास्कल बोल लो या फिर उसको न्यूटन बोल लो या इसी को मीटर स्क्वायर बोल लो या 76 सेंटीमीटर ऑफ अ कॉलम ऑफ मर्क्यूरी बोल लो. ओके, मतलब आपका 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वैल्यू क्या है, 1.013 इंटू 10 का पावर 5 पास्कल या फिर न्यूटन. बस ये पास्कल न्यूटन के फॉर्म में आपको याद रखना है. ये आपको 1 एटमॉस्फेरिक 1 एटीएम का क्या है मेजरमेंट और उसका वैल्यूज है. ओके, सो नेक्स्ट इज डू लिक्विड एक्सर्ट इक्वल प्रेशर एट सेम डेप्थ. देखो सेम डेप्थ जो होता है उसमें क्या होता है, जो लिक्विड्स होता है उनमें भी प्रेशराइज कंडीशंस आ जाती है ना. आप लोग ये देख रहे हो, ये जो एक्टिविटीज है उसके अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, जो प्रेशर है इस बॉटल्स के इनसाइड वो प्रेशर क्या हो रहा है, आउटसाइड के प्रेशर से क्या हो रहा है, बहुत ही कम हो रहा है. तो प्रेशर के अकॉर्डिंग क्या है, कोई भी चीज़ कब चलती है, हाई
कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन चलती है, मतलब कोई चीज़ हाई से लो में चलेगी, ठीक है। देखो ये बॉटल के अंदर प्रेशर ज़्यादा है, तो ये क्या होती है, जैसे ही इसमें हल्का सा भी आप क्या करोगे, क्रैक करोगे या हल्का सा होल करोगे, तो हाई प्रेशर टू क्या होता है, लो प्रेशर, यानी कि बाहर निकलना स्टार्ट हो जाता है। ओके ओके उसके बाद ये क्वेश्चन आंसर्स हैं गाइस, कुछ क्वेश्चन आंसर पे डिपेंड करता है। अच्छा, एक एक्टिविटी में और आप बता देता हूँ आपको। जैसे देखो कि होता क्या है, जब हम लोग किसी स्लोप में यानी कोई हिल्स में चढ़ना स्टार्ट करते हैं, जैसे हम लोग कोई स्लोप पे या हिल्स पे क्या होता है, चढ़ना स्टार्ट करते हैं, तो इसमें जब आप यहाँ तक पहुँचते हो ना, तब क्या होता है, आपकी न्यूज़ से ब्लडिंग होना स्टार्ट हो जाता है। तो ब्लडिंग का रीज़न क्या होता है, ब्लडिंग का रीज़न होता है गाइस ऑक्सीजन लेवल। जब आप बेसिकली ऊपर की तरफ जाते हो ना, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो लो हो जाता है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, लो होता है, और आपकी बॉडी के अंदर का प्रेशर इक्वल रहता है, वो उतना ही रहता है, ठीक है। तो ये अपने बॉडी का जो अंदर का प्रेशर है वो अपने आप को क्या नहीं कर पाता, मेंटेन नहीं कर पाता। एंड हाई प्रेशर कहाँ हो जाता है, बॉडी के अंदर हो जाता है। लो प्रेशर कहाँ हो जाता है गाइस, एटमॉस्फेयर में हो जाता है, बाहर का इन्वायरमेंट हो जाता है। तो बॉडी के अंदर के जो सेल्स होते हैं वो ब्लड को कंट्रोल नहीं कर पाते, और ब्लड जो होता है हाई टू लो की तरफ क्या होता है, मूव करना स्टार्ट कर देता है, और फिर ये सब होता है। वॉमिटिंग जो होता है वो भी इसी का एक क्या है, रीज़न है, ठीक है। तो ऑल अबाउट ये क्या है, आपका एयर पे है, चैप्टर नंबर 3 पे है। आई होप गाइस ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा, अदरवाइज आपको क्लियर नहीं होगा तो हम लोग और भी इसके लेक्चर्स को या जिनको क्लियर नहीं होगा वो मुझको पर्सनली चैट कर सकते हो, देन उससे रिलेटेड एक